सो हे गाइस व्हाट्स अप, मैं हूं आपका दोस्त विवेक एंड आप देख रहे हो हमारा टेक कम्युनिटी यूट्यूब चैनल। अगर आपका भी इंटरेस्ट है ऐसे पीसी रिलेटेड कंटेंट में तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये जो सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उसको दबा के साथ ही साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑल पे रख के जाना, ताकि फ्यूचर में इस तरह की कोई भी वीडियो डालूँ उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन आपको तुरंत से मिल जाए। अब फटाफट से शुरू करते हैं इस वाली वीडियो को। अब आज के इस वाली वीडियो में हम 50,000 रुपये में आज की प्राइजेस को लेकर एक फुल सेटअप बिल्ड करने वाले हैं, जिसके अंदर एक 22 इंचेस का IPS मॉनिटर भी इंक्लूडेड है, एक RGB कीबोर्ड एंड माउस भी इंक्लूडेड। अगर आप सस्ते में RGB के नशे करना चाहते हो तो आप लोगों के लिए RGB कीबोर्ड एंड माउस भी है। एंड थर्ड थिंग कि भाई इसमें एक गेमिंग हेडफोन भी है, इसके अंदर भी आपको थोड़े बहुत RGB के नशे मिल जाएंगे। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अब आप लोगों को पता ही होगा यार, हमारे चैनल पे पहले से 50,000 रुपीज़ का फुल सेटअप बिल्ड वाला वीडियो अवेलेबल है। तो ये वाला वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, वो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप लोग काफ़ी ज़्यादा डिमांड कर रहे थे कि विवेक भाई यार अभी की प्राइजेस को लेकर एक 50,000 रुपये में फुल सेटअप बिल्ड आओ। क्योंकि जो हमारी पहले वाली वीडियोज़ हैं, पार्ट्स की प्राइजेस बढ़ने की वजह से उनका जो प्राइस है वो ज़्यादा हो चुका है। तो आप लोग में से काफ़ी सारे जन कह रहे थे कि भाई लेटेस्ट प्राइजेस के साथ एक 50,000 का फुल सेटअप बिल्ड करो। एंड ये वाला जो स्पेसिफिक बिल्ड है, ये वाले बिल्ड में हम ज़्यादातर यार परफॉर्मेंस के ऊपर ध्यान देने वाले हैं। दैट मीन्स कि हम यहाँ पे लुक्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे। तो ये एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड पीसी होने वाला है। मतलब यहाँ पे हम ध्यान देंगे यार गेम्स के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा FPS ये वाला पीसी निकाल के दे सके। तो ये वाला जो बिल्ड मैं करने वाला हूँ ये मेरे एक सब्सक्राइबर के लिए कर रहा हूँ, जो कि है गुरप्रीत सिंह। ये रहने वाले हैं हरियाणा से। तो इनकेस अगर आप भी ऐसा या फिर कोई और एक पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो तो आप मुझे मेरी इंस्टाग्राम ID से कॉन्टेक्ट कर सकते हो, जो कि है टेक कम्युनिटी इंडिया। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। तो फटाफट से बात कर लेते हैं यार हमारे छुटकू से प्रोसेसर के बारे में। अब इस वाले बिल्ड में मैंने यूज किया है टीम ब्लू की तरफ से यानी इंटेल की तरफ से आने वाला एक i3 प्रोसेसर, जो कि है 9100F। अब जैसा कि आप लोगों को पता है 3100 की प्राइसेस बढ़ने की वजह से यार लोग इंटेल की तरफ ज्यादा जा रहे हैं, या तो 10100F ले रहे हैं या तो 9100F ले रहे हैं। अब पहले की बात करूं तो ये वाला जो CPU है पहले आपको 6,500 रुपए तक आराम से देखने मिल रहा था, बट अभी के टाइम पे गाइस ये वाले प्रोसेसर के लिए लोग 8,000 8,500 रुपए मांग रहे हैं। एंड ऑनलाइन साइट पे भी अगर आप चेक करोगे तो 8 से 8,500 रुपए में आपको मिल जाएगा। अब Ryzen 3 3100 के लिए 12,000 देने से तो बेहतर है कि भाई 8,000 रुपए में इस वाले प्रोसेसर को ले लिया जाए। इसमें 4 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स आपको देखने मिल जाते हैं। साथ ही साथ में ये वाला जो CPU है 4.3 गीगाहर्ट्ज तक की बूस्ट क्लॉक्स ऑफर करवा देता है। अब अगर आपको गेम्स में ज़्यादा से ज़्यादा FPS चाहिए तो यहाँ पे बजट में रहकर आपके पास एक ही कार्ड अवेलेबल है, जिसकी प्रजाति अभी विलुप्त हो चुकी है। मैं 1650 सुपर की बात कर रहा हूँ। हालांकि ये वाला जो कार्ड है मेरे पास अवेलेबल था तो हमने ये वाले बिल्ड में यूज़ कर लिया एंड हमारे गुरप्रीत भाई को 1650 सुपर लगा के दिया है, जो कि है गीगाबाइट का 1650 सुपर GDDR6 वाला। एंड ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है 4GB की VRAM के साथ आता है। साथ ही साथ में काफ़ी बेहतरीन ग्राफिक कार्ड है। इसके बारे में आप लोगों को ज़्यादा बताने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि इस ग्राफिक कार्ड के लिए भाई मार्केट में अफरा तफरी मची रही है। लोग हर तरफ इसको ढूंढ रहे हैं, इसको और एक RX 570 को ढूंढ रहे हैं, क्योंकि बजट में यार यही दो कार्ड्स थे जो कि काफ़ी अच्छी वैल्यू ऑफर करवाते थे। हालांकि अभी इनकी प्राइजेस यार बोलते रहो आपको, लोग मुंह मांगी कीमत मांग रहे हैं। मतलब कोई 18,000 मांग रहा है, कोई 19,000 मांग रहा है। एक टाइम था कि भाई 1650 सुपर यार हमको 14 से 15,000 में देखने मिल रहा था। एंड आज लोग इसी कार्ड का 4 से 5,000 रुपये एक्स्ट्रा पे कर रहे हैं। अब भाई जिसका काम रुका हुआ है पीसी के लिए वो तो डेफिनेटली यार मतलब प्राइजेस नॉर्मल होने तक वेट करने वाला नहीं है, तो लोग ले रहे हैं। एंड साथ ही साथ में आप लोगों को बता देता हूँ यार 1650 सुपर एंड RX 570 का स्टॉक वापस से मैंने मंगाया है, जो कि एक वीक के आसपास हमारे पास आ जाएगा। एंड गाइस इस बार जो स्टॉक आने वाला है, ट्रस्ट मी यार काफी सारे जन ने यार एडवांस पेमेंट कर दिया भाई 1650 सुपर एंड RX 570 के लिए। तो इस बार अगर आपको हमारे पास से खाली ग्राफिक कार्ड चाहिए तो मुश्किल है मिल पाना, क्योंकि ऑलरेडी यार काफ़ी सारे बिल्ड्स के मेरे पास ऑर्डर है। तो इस बार हो सकता है कि यार आप लोगों को 1650 सुपर एंड RX 570 हमारे पास नहीं मिल पाए। अब इस वाले i3 प्रोसेसर के लिए इस वाले बिल्ड में हमने मदरबोर्ड के लिए यूज़ किया है MSI की तरफ से आने वाला एक H310 मदरबोर्ड। ये वाला जो मदरबोर्ड है एकदम बेसिक सा मदरबोर्ड है। टेक्निकल डिटेल्स की बात करें तो 2 RAM स्लॉट मिल जाता है। एंड ये वाला जो मदरबोर्ड है भाई हमारे बजट में आ जाता है, 4500 से 5,000 के आसपास ये वाला मदरबोर्ड हमको देखने मिल जाता है। एंड इस वाले बिल्ड में मैं जो भी पार्ट यूज़ कर रहा हूँ सारे ही पार्ट्स की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। इन केस अगर आप ये वाला बिल्ड खुद करना चाहते हो तो यार डिस्क्रिप्शन वाली लिंक से अगर आप पार्ट्स परचेस करोगे तो उससे हमारे चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट भी मिल जाएगा। अब जो हमारे गुरप्रीत भाई थे, इन्होंने हमसे स्पेशल डिमांड की थी कि भाई हमको 3200 मेगाहर्ट्ज वाला रैम ही चाहिए।
क्योंकि फ्यूचर में इस वाले पीसी में ये अपग्रेड भी करने वाले हैं। हालांकि ये वाला जो हमारा CPU i3 9100F ये खाली 2400 मेगाहर्ट्ज तक की रैम को सपोर्ट करता है। तो इनकी डिमांड पे हमने इस वाले बिल्ड में यार XPG का 3200 मेगाहर्ट्ज वाला रैम यूज किया है। हालांकि ये वाला जो रैम है डाउन क्लॉक होके भाई 2400 मेगाहर्ट्ज पे ही चलेगा, बट फ्यूचर में जब ये अपग्रेड करेंगे तब ये वाला रैम उनको काम आ जाएगा। एंड ये वाले रैम की बात करूँ तो XPG की रैम अभी भाई 3800 रुपीज़ में बिक रही है, 3200 मेगाहर्ट्ज वाली रैम। एक टाइम था जब ये वाली रैम हमको इजीली भाई 2800 रुपये में देखने मिल जाती थी। आज सीधा 1000 रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ रहे हैं सेम रैम के लिए। तो आप कंडीशन देखो यार मार्केट की क्या से क्या हो गए देखते देखते। अब ये वाली जो रैम है भाई दिखने में भी थोड़ा गेमिंग वाला लुक आता है, साथ ही साथ में इसके ऊपर हीट सिंक भी अच्छी खासी देखने मिल जाती है। एंड प्राइस तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता ही दी है, परचेस करना है तो आप लोग को पता है क्या करना है। स्टोरेज के लिए गाइस यहाँ पे हमने ओनली हार्ड ड्राइव यूज़ की है, WD की 1 TB की हार्ड ड्राइव जो कि 7200 RPM वाली हार्ड ड्राइव है। एंड अगर आप इस वाले बिल्ड में SSD यूज़ करना चाहते हो तो आप SSD 240 GB का लगा सकते हो, बट तब आपका जो ओवरऑल बिल्ड का कॉस्ट है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाएगा। बट इस वाले बिल्ड में फिलहाल हमने 1 TB का हार्ड ड्राइव ही लगाया है। एंड पावर सप्लाई के लिए यहाँ पे हमने वही एंटेक का PSU लगाया है जो कि हम ज़्यादातर बिल्ड्स में आजकल यूज़ करते हैं। उसका रीज़न ये है कि ये वाला जो PSU है काफ़ी वैल्यू फॉर मनी PSU लगा मुझे, क्योंकि 80+ सर्टिफिकेशन के साथ आता है, ब्रीडेड केबल्स भी ऑफर करवा देता है। हालांकि अगर आप यही सेम PSU 450 वोल्ट का कॉर्सेयर या फिर कूलर मास्टर में लेते हो तो आपको उसके लिए थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे भी पे करने पड़ते हैं। तो वहाँ पे जो वैल्यू फॉर मनी वाला फैक्टर है वो उतना नहीं रहता है जितना यार ये एंटेक में हमको मिलता है। तो इसके लिए ये वाला PSU हमने इस वाले बिल्ड में यूज़ किया है। एंड 450 वोल्ट यार मोर देन इनफ रहने वाला है इस वाले बिल्ड के लिए। अब एट दी एंड कैबिनेट के लिए भाई मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया ही था, ये वाला जो बिल्ड है इसके ऊपर हम RGB के सस्ते नशे नहीं करेंगे। फिर भी यहाँ पे हमने 2000 रुपये में एक चिप्ट्रॉनिक्स का कैबिनेट यूज़ किया है, चिप्ट्रॉनिक्स का X41B। अब ये वाले कैबिनेट में आगे RGB स्ट्रिप देखने मिल जाती है तो थोड़ा सा लुक भी अच्छा खासा है। अब ये वाले कैबिनेट की बात करूँ तो इसके अंदर आपको PSU श्राउड नहीं देखने मिलता है, तो आपका जो PSU है ऊपर की तरफ आपको माउंट करना पड़ेगा। दैट मीन्स कि केबल मैनेजमेंट के टाइम आपको थोड़ी बहुत मशक्कत करनी पड़ सकती है। एंड जब हम लोग यार केस को बंद करते हैं तो यार काफ़ी ताकत लगा के हमको पीछे का पोर्शन बंद करना पड़ता है, मतलब केबल मैनेजमेंट के लिए थोड़ा सा यहाँ पे मुश्किल होने वाला है। एंड साथ ही साथ में इस वाले कैबिनेट के अंदर भाई टेम्पर्ड ग्लास भी नहीं है, साइड में आपको आर्केलिक पैनल देखने मिलता है। तो प्राइस के हिसाब से ठीक ही है भाई, ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। 2000 रुपये में ये वाले केस को आप परचेस कर सकते हो। इसकी भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। तो इसी के साथ गाइस हमारा जो बिल्ड है वो कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पे मॉनिटर के लिए हमने यूज़ किया है सैमसंग का 22 इंचेस का IPS पैनल जो कि 75 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। साथ ही साथ में AMD फ्री सिंक टेक्नोलॉजी का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है। एंड 5 मिलीसेकंड का यहाँ पे हमको रिस्पॉन्स टाइम देखने मिल जाता है। अब IPS होने की वजह से जो कलर्स है वो काफ़ी एक्यूरेट है, काफ़ी वाइब्रेंट यहाँ पे आपको कलर्स देखने मिल जाते हैं। डीप ब्लैक्स काफ़ी सही दिखते हैं। एंड साथ ही साथ में 24 इंचेस वाला सेम मॉनिटर मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, प्राइमरी मॉनिटर। यही वाला सेम मॉडल आपको 22 इंचेस वाला 8500 के अराउंड मिल जाता है। एंड गेमिंग के हिसाब से ये वाला जो मॉनिटर है काफ़ी बढ़िया मॉनिटर लगा। अगर आपको अभी के टाइम पे 10,000 के अंदर कोई मॉनिटर चाहिए तो इस वाले मॉनिटर को आप डेफिनेटली एक बार चेकआउट कर सकते हो। एंड साथ ही साथ में भाई सैमसंग जैसी ब्रांड के साथ आता है तो यार भरोसा भी जो है वो नेक्स्ट लेवल है। नाउ गाइस कीबोर्ड एंड माउस के लिए यहाँ पे हमने जेब्रॉनिक्स का ZebWork कॉम्बो यूज़ किया है। ये वाले कॉम्बो के अंदर भी आपको थोड़े बहुत RGB के सस्ते नशे देखने मिल जाते हैं। साथ ही साथ में ये वाला जो माउस है ये भाई लॉजिटेक की सस्ती कॉपी लगता है। हालांकि माउस की क्वालिटी भी ठीक है, DPI का सपोर्ट भी देखने मिल जाता है। साथ ही साथ में यहाँ पे हमको भाई गोल्ड प्लेटेड USBs भी देखने मिल जाती है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा कॉम्बो है। एंड अगर आप लोग कहोगे तो भाई इस वाले कॉम्बो का एक डेडिकेटेड रिव्यू वीडियो भी आ जाएगा। नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना अगर आप लोगों को इस वाले कॉम्बो का एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो। प्राइस की बात करूँ तो इस वाले कॉम्बो को आप 1000 से 1100 रुपये में परचेस कर सकते हो। अब एट दी एंड लास्ट में यहाँ पे हमने जो गेमिंग हेडफोन यूज़ किया है वो है रेड गेयर का क्लॉक RGB वायर्ड गेमिंग हेडफोन। ये वाले हेडफोन का ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने कर रखा है चैनल के ऊपर। बजट में वन ऑफ द बेस्ट हेडफोन है। इनफैक्ट 1000 रुपये के अंदर ये वाला जो हेडफोन है मेरा फेवरेट हेडफोन है। काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी ऑफर करवा देता है। साथ ही साथ में इसमें साइड में RGB भी देखने मिल जाती है आपको थोड़ा बहुत। एंड एक माइक भी यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है। तो 1000 रुपये में क्या लोगे यार, बच्चे की जान लोगे क्या। एंड अगर आप इस वाले हेडफोन के बारे में डिटेल्ड में जानना चाहते हो तो यहाँ कार्ड में वो वाली वीडियो की लिंक डाल दूंगा। अब यार कार्ड इस तरफ आता है किस तरफ आता है यार, बार बार मैं गलत बता देता हूँ आप लोगों को। तो इधर या तो इधर कहीं ना कहीं आपको आई बटन में दिख जाएगी वो वाली वीडियो, जाके देख लेना अगर आप ज़्यादा डिटेल्ड में जानना चाहते हो तो। इसी के साथ गाइस ये वाला जो बिल्ड है वो
हो जाता है कंप्लीट। एंड अगर आप ये वाला बिल्ड अपने लिए बनवाना चाहते हो तो यार आपको पता है क्या करना है। टेक कम्युनिटी इंडिया मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, वापस से बता रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहाँ से जाके आप मैसेज कर सकते हो। एंड अगर आप लोगों को रिप्लाई नहीं मिलता है तो यार एक बार और मैसेज कर देना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों के मैसेजेस आते हैं। एंड कोशिश करता हूँ कि यार ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के रिप्लाई कर पाऊँ। तो फटाफट से यार वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके इस वाले पीसी को बिल्ड कर लेते हैं। एंड उसके बाद मैं आप लोगों को फटाफट से बेंचमार्क भी दिखा देता हूँ। एंड मैं मिलता हूँ आप लोगों से वीडियो में आगे। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, it's so cold outside, I'm alone. Break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, it's so cold outside, I'm alone. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold. Break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't. तो बस गाइस इस वाली वीडियो में इतना ही था। आप लोगों को ये वाली वीडियो कैसी लगी बताना जरूर नीचे कमेंट करके। अगर आप लोग को लगता है कि यार आपके भाई ने यार इस वाली वीडियो में काफी मेहनत की है
तो भाई की मेहनत को अप्रिशिएट करने के लिए यार आप लोग वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। फटाफट से यार वीडियो को लाइक कर देना एंड हो सके तो इस वाली वीडियो को यार शेयर भी कर देना, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर देना, फेसबुक पे शेयर कर देना, जहां मन करे वहां पे शेयर कर देना। तो बस मैं विवेक मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more